हाय फ्रेंड, मेरा नाम रोहित कुमार, रोहित टाइपिंग सेंटर से, प्रयागराज से। आप लोगों को मैं कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ। जैसे कि आप लोग परेशान हैं कि सर मेरी 20 की स्पीड है और 15 की स्पीड है, 10 की स्पीड है, ये सारी प्रॉब्लम चल रही है कि सर स्पीड कैसे आएगी, कैसे नहीं आएगी, कैसे करना है सर। तो इसका भी समाधान है। जैसे आप लोग को जजमेंट आ रहा है, जजमेंट सही टाइप करने के लिए आप लोग को देखिए उसमें क्या है, डेट फुल स्टॉप कॉमा, ये स्लैश फुल स्टॉप डैश कॉमा नॉमेरिकल मतलब गिनतियाँ होती हैं जो 1 2 3 4 5 6 7 8, ये सारी चीज़ें आपको पहले तो अच्छी तरीके से रटना पड़ेगा। ठीक है, जब आप अच्छी तरीके से उसको रट लेंगे, मतलब क्रिएटिव आप अच्छी तरीके से जब रटेंगे उसको, हाथ सेट कर लीजिए उस पर, जिसको उसको रट डालिए, याद कर डालिए उसको अच्छी तरीके से। जब आप मैटर पैसेज करने बैठिएगा तो एक बार ट्राई करिएगा, देखिएगा फिर आपकी स्पीड कैसी है। उसको मेन आप सुबह शाम डेली उसको प्रैक्टिस करिए। मतलब टाइम बना लीजिए, फिक्स कर लीजिए कि मुझे उसको करना ही करना है। और चाहे आप टाइपिंग मैटर कर रहे हैं उसके बाद भी आपको सुबह शाम उसको टाइपिंग करना है। जैसे आप डेट बना लीजिए, जैसे डेट 15/12/2021, आप अपने से अल्फ़ाबेट बना लीजिए सारे चीज़ों का। मतलब पेज में लिख के बनाइए और उसके बनाने के बाद उसको प्रैक्टिस करिए अच्छी तरीके से। और रही बात कोड की, कोड तो मैंने सब उसमें ऐसे 4-5 कोड हैं। जैसे आपका सिंगल इन्वर्टेड कामा का एक घुमा होता है, एक टेढ़ा होता है, तो दो तरीके के हैं। और डबल इन्वर्टेड कामा भी सेम इसी तरह है, एक घुमा और एक टेढ़ा। और एक डैश होता है, डैश, एक मझला डैश और एक बड़ा डैश, एक छोटा डैश। डैश जो है हमारे छोटा वाला कीबोर्ड में है, बड़ा मझला वाला उसका कोड है। कोड इसका जो है 0151 है, अल्ट दबाकर। और जो बड़ा वाला कोड है 0151। सिंगल इन्वर्टेड कामा का कोड है घुमा वाले का क्या कहते हैं 0145, क्लोज वाले का 0146। और डबल इन्वर्टेड कामा का कोड है 0147, 0148। जीरो जरूर लगाइएगा, जीरो नहीं लगाएंगे तो आपका सही नहीं आएगा। अल्ट दबाना है जब कीबोर्ड आप लेके बैठे हैं। आपका कीबोर्ड जो है, कीबोर्ड के बाएं साइड में जो है अल्ट है, उसको दबा कर आपके दाहिने साइड वाला जो है गिनती है, जो नल लॉक के नीचे सारी गिनतियां हैं, उसको यूज करना है, उससे आपका आएगा। आप अल्ट दबाए, कोड दबाए, फिर इसको छोड़ देंगे, अपने आप दिखेगा वो। ठीक है, इस तरह है आपका मतलब कीबोर्ड चलता है, कोड चलता है। और स्पीड बढ़ाने का तरीका यही है, आप स्पीड बढ़ाएं और 1 लेटर करके करें। आप जैसे 1 लेटर मतलब आप लोग नहीं पता होगा 1 लेटर होता क्या है। 1 लेटर मतलब जैसे मैंने लिखा रोहित टाइपिंग सेंटर, चकिया राजपुर प्रयागराज। ठीक है, तो इसका मतलब आप 1 लेटर कैसे करेंगे। जैसे हमने लिखा रोहित टाइपिंग सेंटर, रोहित मतलब रोहित ROHIT हो गया, ROHIT हो गया रोहित। फिर TYPI टाइपिंग CENTER सेंटर। तो हम बोलते कैसे हैं, देखिए हम अपना एक पेज निकाल लीजिए, मतलब ऑफलाइन ही ले लीजिएगा, उस पर रखिएगा उसको अपने मतलब क्या कंप्यूटर है, जो लैपटॉप है, डेस्कटॉप है जो अब आपका, उसके बगल में आपको बाएं साइड आप मैटर रखेंगे अपना और सीधे स्ट्रेट बैठ जाएंगे। आप सीधे स्ट्रेट बैठ जाएंगे, आप किसी से अपने मित्र हो, दोस्त हो, यार हो, किसी से भी 1 लेटर उससे आप बुलवाइए। जैसे बोलने का तरीका कैसे है, जैसे हमने लिखा ROHIT स्पेस, स्पेस भी बोलना है उससे। जैसे आप बोलेंगे कि आप बोलिए, चाहे आप अपने से भी कर सकते हैं। जैसे आप लिखिए ROHIT स्पेस, फिर उसके बाद TYPING स्पेस CENTER स्पेस। आप इसको कम से कम 1 घंटा आप टाइम दीजिए इस पर, मतलब 1 लेटर आराम से करके, 1 लेटर आराम से करेंगे। और जो कोड आपका नॉर्मली कोड, मतलब इसको आराम से करना है सारी चीज़ें को। जब आराम से जो करेंगे 1 घंटा आप आराम से करिए, उसके बाद फिर आप मतलब 1 दिन और 2 दिन आप इसको प्रैक्टिस करिए अच्छी तरीके से, तभी आपको थोड़ा सा सही हो जाएगा स्पीड। जब आराम से करेंगे, जब हाथ अभी गलत दिशा में जाएगा ही नहीं, उंगली हमारी गलत होगी नहीं, जाएगी नहीं, तो जब उसकी आदत जब बनेगी तब आपका जाके टाइपिंग सही हो जाएगा। ऑटोमेटिक आपकी स्पीड भी बढ़ जाएगी और मतलब स्पीड में दिखने लगेगा हाँ स्पीड मेरी बढ़ रही है। ठीक है, आज के लिए इतना ही।
आगे वीडियो मैं बनाता रहूँगा, आपको शेयर करता रहूँगा यूट्यूब पे चैनल पे। हमारे यूट्यूब चैनल को और बढ़ाएं आप लोग, और आपको अब नई नई चीज़ें मैं बताता रहूँगा। जय हिंद, जय भारत।